जानी, तुमने एक शेर को फोन किया है तो सब्र रख। शेर अपने हिसाब से फोन उठाएगा। जब मूड होगा तब जवाब देगा, वरना फोन काट देगा। क्योंकि जानी, तुमने एक शेर को फोन किया है तो सब्र रख। शेर अपने हिसाब से फोन उठाएगा। जब मूड होगा तब जवाब देगा, वरना फोन काट देगा। क्योंकि video, subscribe my channel and tap the bell icon.